Good morning, children. How are you? Yesterday we have done exercise 3.1 of class 12th. Matrices and determinant. The name of the chapter is matrices and determinant. So we have started matrices. I told you something about matrices. What is matrices? And how many types of matrices are there? So we have done some questions of matrices. And we have done addition and subtraction. Addition and subtraction of the matrices. These two matrices are there. Suppose this is matrix A and this is matrix B. So their sum will become equal to this one. Corresponding element with corresponding element. 4 plus 2 here. 5 plus 3 here and so on. Similarly, we have done subtraction also. So subtraction mein bhi kya karna hota hai? कि जहां आपने प्लस किया हर एलिमेंट फर्स्ट एलिमेंट के साथ प्लस किया था या फर्स्ट एलिमेंट में से फर्स्ट एलिमेंट आपने माइनस किया है दोनों मैट्रिक्स में. एडिशन और सब्ट्रैक्शन में क्या खास है? दोनों में जरूरी ये है, इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि दोनों का ऑर्डर एग्जैक्टली सेम होना चाहिए. एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन. आज मैं आपको बता रहा हूं कि किसी मैट्रिक्स को बाहर से किसी स्केलर नंबर से जब मल्टीप्लाई करना है तो क्या होता है. फॉर एग्जाम्पल, this was matrix A. Today I will start exercise 3.2. What will be the scalar multiplication of a matrix? Suppose A is equal to. आपको यहां 2 से multiply करना है. तो you can multiply this to 3, 4, 5, 6, 2, 1, 1, 2, 3. इस 2 का मल्टीप्लाई इस मैट्रिक्स से करना है. तो अंदर के सारे एलिमेंट 2 से मल्टीप्लाई हो जाएंगे. सारे एलिमेंट को डबल कर देंगे तो 2a की वैल्यू हो जाएगी 2, 3 जा 6, 2, 4 जा 8, 2, 5 जा 10, 2, 6 जा 12, 2, 2 जा 4, 2, 1 जा 2, 2 1 जा 2, 2 2 जा 4 एंड 2 3 जा 6. सो दिस इज स्केलर मल्टीप्लीकेशन ऑफ ए मैट्रिक्स. और सिंपली यू कैन से सपोज ए इज इक्वल टू 1 2 3 4. सो व्हाट विल बिकम के ए? सो के ए विल बिकम के 2k 3k एंड 4k. के इज एनी कॉन्स्टेंट दैट इज मल्टीप्लाइड आउट फ्रॉम द आउटसाइड. So K A will become K 2K 3K 4K. यानी कि जो नंबर आप बाहर से मल्टीप्लाई करेंगे वो नंबर अंदर सबसे मल्टीप्लाई हो जाएगा. जैसे यहां किया आपने 2 का मल्टीप्लाई इस मैट्रिक्स के साथ किया तो 2 का मल्टीप्लाई सारे नंबर्स के साथ हो जाएगा. सिमिलरली इफ यू वांट टू टेक कॉमन तो कॉमन भी सब में से आएगा. अगर आप सब में से कॉमन लेना चाहते हैं तो 2 यहां 3 बचेगा, यहां 4, यहां 5, यहां 6, यहां 2 और यहां 1 और यहां 1 और यहां भी 2 और यहां 3. 2 से 2 फिर से कैंसिल हो जाएगा. तो हम जब किसी नंबर को बाहर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सारे नंबर अंदर मल्टीप्लाई हो जाएंगे उस नंबर से. उसी नंबर को या किसी और नंबर को अगर हम अंदर से कॉमन लेना चाहते हैं तो वो नंबर बाहर कॉमन. तो स्केलर मल्टीप्लीकेशन का मतलब सिंपली इतना है कि बाहर से अगर किसी नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं तो वो सारे एलिमेंट के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा. क्लियर चिल्ड्रन? नाउ डू सम क्वेश्चंस. आई एम टेकिंग वन ऑफ द क्वेश्चन चिल्ड्रन. Exercise 3.2, question number 2, fourth part. Cos square x, sin square x. Question number 2, fourth part. Cos square x, sin square x, sin square x, cos square x. Plus, this was one of the matrix. Now second matrix. Sin square x, cos square x,
cos square x, sin square x. Suppose this is matrix A and this was matrix B. So their sum, what will become their sum? Cos square x plus sin square x. A plus B will become equal to cos square x plus sin square x. Here sin square x plus cos square x. Second element with second element. Cos square x. Sin square x plus cos square x. Or cos square x plus sin square x. Clear children? So you all know cos square x plus sin square x hota kya hai? So a plus b is equal to 1. This will become 1. This will become 1. This is again 1. And this is again 1. So this was something about. This was something about addition of the matrix, or you can say subtraction of the matrix also. So this was one of the question. Question number 2, fourth part. So this was first matrix, this was second matrix. In dono ko add karne ke baad, ye answer aa jata hai. Sin square x plus cos square x, hum sabhi jante hain ki 1, 1, 1 ke equal hota. Now today I am starting multiplication of the matrix. Multiplication sabse bada kaam hai matrix mein, isko aap bilkul dhyan se dekhenge. कैसे मैं मल्टीप्लाई करता हूं पहले, फिर आप लोग ट्राई करेंगे. क्लियर चिल्ड्रन? मल्टीप्लीकेशन ऑफ मैट्रिक्स. Suppose matrix A is equal to 1, 2, 3, 5, 7, 9. This is matrix A. And this is matrix B. 2, 3, 4, 5, 2, 1. These are two matrix. इसमें ध्यान देने की बात क्या है सबसे ज्यादा, कि इसमें order generally same नहीं होता. कभी कभी किसी कंडीशन में ऑर्डर सेम हो सकता है, लेकिन जनरली सेम नहीं होता. तो सेम होता क्या है इसमें, सबसे पहले वो बात है. इसका ऑर्डर लिखो पहले, टू रोज एंड थ्री कॉलम, टू बाई थ्री. और इसका भी ऑर्डर लिखो, थ्री बाई टू. ऐसे लिखने के बाद आप ये नंबर चेक करेंगे, ये दोनों बीच के नंबर सेम होने चाहिए. जब आप दो मैट्रिक्स को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो उनका ऑर्डर लिखेंगे सबसे पहले. ऑर्डर लिखने के बाद आप ये देखेंगे, इस वाले के कॉलम, फर्स्ट मैट्रिक्स के नंबर ऑफ कॉलम शुड बी इक्वल टू रो ऑफ द सेकंड मैट्रिक्स, नंबर ऑफ रोज ऑफ द सेकंड मैट्रिक्स. फिर से एक बार आप ध्यान से सुने, नंबर ऑफ कॉलम ऑफ द फर्स्ट मैट्रिक्स शुड बी इक्वल टू नंबर ऑफ रोज ऑफ द सेकंड मैट्रिक्स. ऑर्डर ऑफ दिस मैट्रिक्स इज 2 बाई 3, ऑर्डर ऑफ दिस मैट्रिक्स इज 3 बाई 2, सो मिडल नंबर शुड बी सेम. ये थ्री क्या है, कॉलम ऑफ द फर्स्ट मैट्रिक्स, और ये थ्री क्या है, ऑर्डर ऑफ द रोज ऑफ द फर्स्ट मैट्रिक्स. तो ये बीच का नंबर सेम होना जरूरी है. क्लियर चिल्ड्रन? अब क्या करना है आपको, ए इंटू बी, इन दोनों नंबर का सेम होना जरूरी है. अब इसको ऐसे उठाना है, देखो ये फर्स्ट रो आप देख रहे हैं, फर्स्ट रो, फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करना है. आप मेरा हाथ देखें ध्यान से, फर्स्ट रो ये देखो भैया, ऐसे तीन एलिमेंट हैं, ये मैंने तीन फिंगर बनाई है यहां. इन तीनों एलिमेंट्स को इन तीनों एलिमेंट्स के साथ मल्टीप्लाई करना ऐसे. तो 1 into 2, ऐसे एक बार मैं एरो बना दे रहा हूं, 1 into 2, 2 into 3 एंड 3 into 4, ऐसे मल्टीप्लाई करना है. दिख रहा है? तो 1 into 2 प्लस प्लस लगाना, 2 into 3 प्लस 3 into 4, दिस इज फर्स्ट एलिमेंट ओनली. तो आप ब्रैकेट लगाएंगे इसमें, ये सिर्फ एक एलिमेंट बना है. अब फर्स्ट रो का मल्टीप्लाई सेकंड कॉलम के साथ,
इस रो का मल्टीप्लाई इस कॉलम के साथ, दिस दिस एंड दिस, उन तीनों एलिमेंट का मल्टीप्लाई अब सेकंड कॉलम के साथ। मैं एक बार रब कर देता हूं इसको, नहीं तो आपकी समझ में नहीं आएगा। पहली बार में आपने क्या काम किया, फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम के साथ मल्टीप्लाई किया, अब फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करें, 1 × 5 प्लस 2 × 2 3 × 1 ऐसे, फर्स्ट रो का काम फिनिश। फर्स्ट रो को आपने फर्स्ट कॉलम से भी मल्टीप्लाई कर दिया, फर्स्ट रो को आपने सेकंड कॉलम से भी मल्टीप्लाई कर दिया, तो फर्स्ट रो का काम अब फिनिश। और जब तक फर्स्ट रो का मल्टीप्लाई करते रहेंगे उसको फर्स्ट रो में ही हम लिखते जाएंगे। मान लो यहां 3 कॉलम हुए तो एक कॉलम और आ जाएगा आगे साइड, एक रो और आ जाएगी साइड, एक एलिमेंट रो का, एक एलिमेंट। अब सिमिलरली अब सेकेंड रो को स्टार्ट करेंगे, 5 × 2 फर्स्ट सेकंड रो का फर्स्ट कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, 5 × 2 7 × 3 प्लस 9 × 4 दिस विल बिकम थर्ड एलिमेंट। अब सेकंड रो का सेकंड कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, 5 × 5 7 × 2 9 × 1 ऐसे, सो दिस विल बिकम द मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू मैट्रिक्स। अब इसे सॉल्व करके लिख देंगे, 2 + 6 + 12 5 × 2 = 10 + 21 + 36 5 + 4 5 + 4 + 3 तो 25 + 14 + 9 ऐसे, 12 + 6 = 18 + 2 = 20 4 + 3 = 7 + 5 = 12 36 + 10 = 56 46 + 20 = 66 67 25 + 9 25 + 9 34 34 + 14 48 This is the multiplication. Once again, understood? I think you are understanding. Once again, फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करना है तो ये आ जाएगा, फिर फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करना है तो ये आ जाएगा, फर्स्ट रो का काम फिनिश। जब आप सेकंड रो स्टार्ट करेंगे तो इधर भी आप सेकंड रो से लिखना स्टार्ट करेंगे, तो सेकंड रो विद फर्स्ट कॉलम तो ये टर्म मिलेगी आपको, फिर सेकंड रो विद सेकंड कॉलम तो ये टर्म मिलेगी आपको, सॉल्व करने के बाद ये आ जाता है। वन मोर थिंग, तो इसका ऑर्डर क्या हुआ, 2 rows and 2 columns यहां देखो, इस नंबर जो आंसर का ऑर्डर होता है चिल्ड्रन वो ये नंबर होता है 2 by 2 ये जो किनारे के दो नंबर हैं, जो एक्सट्रीम नंबर है कि किनारे के दोनों नंबर हैं, इसका जो नंबर लिखा जाएगा ये नंबर इधर और ये नंबर इधर, जो आंसर का ऑर्डर होगा वो ऑर्डर ये होगा, जो तो किनारे के दो नंबर है, मल्टीप्लाई करने के लिए बीच के दो नंबर इक्वल होने जरूरी है, और जो आंसर आएगा, जो आंसर का ऑर्डर आएगा, किस ऑर्डर की मैट्रिक्स बनेगी, ये मैट्रिक्स थी 2 by 3 की, ये मैट्रिक्स थी 3 by 2 की, तो जो आंसर आएगा उसका क्या ऑर्डर आएगा, उसका ऑर्डर आएगा 2 by 2 जो ये किनारे वाले नंबर। तो आपको पहले से पहले ये दिमाग में रखनी चाहिए ये बात कि जब हम दो मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या उनमें क्या क्या एसेंशियल थिंग होनी चाहिए, फर्स्ट
नंबर ऑफ कॉलम ऑफ द फर्स्ट मैट्रिक्स शुड बी इक्वल टू नंबर ऑफ रोज ऑफ द सेकेंड मैट्रिक्स, और यू कैन राइट लाइक दिस मिडल नंबर शुड बी सेम, दैट इज द फर्स्ट एसेंशियल कंडीशन. आफ्टर मल्टीप्लीकेशन यू विल गेट दिस टाइप ऑफ मैट्रिक्स एंड वट विल बी द ऑर्डर ऑफ दिस मैट्रिक्स. सो लुक फ्रॉम हियर, तो टू एंड टू द लास्ट नंबर, फर्स्ट नंबर एंड लास्ट नंबर आर टू एंड टू, सो दीज नंबर्स विल बी द ऑर्डर ऑफ द आंसर मैट्रिक्स. क्लियर चिल्ड्रन? नाउ डू वन मोर क्वेश्चन एंड वन मोर थिंग यू हैव टू रिमेंबर, ए बी नेवर इक्वल टू बी ए. ए बी की वैल्यू बी ए के इक्वल कभी नहीं होती इन केस ऑफ मैट्रिक्स. इन केस ऑफ मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन ए बी नेवर इक्वल टू बी. ए बी कभी भी बी ए के इक्वल नहीं होता. कभी कभी किसी रेयर केसेस में बहुत सारे जीरोस हो, बहुत सारे वन हो, तब ये दोनों वैल्यू इक्वल हो सकती हैं, दोनों का ऑर्डर सेम हो, तब कभी कभी ये दोनों चीज़ें इक्वल हो सकती हैं, लेकिन इन जनरल ए बी नेवर इक्वल टू बी. क्लियर स्टूडेंट? नाउ डू वन मोर क्वेश्चन. Now I am taking one of the question of exercise 3.2. Exercise 3, exercise 3.2, question number 3 and fourth part of question number 3. 2, 3, 4, A matrix, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 4, 5, 6. एक तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप इसका साइन कैसा बना रहे हैं. तो जो बिग ब्रैकेट होता है हमारा सबसे बड़ा वाला ब्रैकेट, उसका ही साइन स्क्वायर ब्रैकेट. स्क्वायर ब्रैकेट जो साइन होता है मैट्रिक्स का साइन होता है. ओके, नाउ सेकंड बी मैट्रिक्स, 1 minus 3 plus 5, 1 minus 3 plus 5, 0, 2, 4, 0, 2, 4, 3, 0, 5, 3, 0, 5. अब सबसे पहले हम क्या काम करेंगे, इसका ऑर्डर लिखेंगे. सो राइट द ऑर्डर फॉर 3 by 3, क्लियरली यू कैन सी 3 by 3. ऑर्डर कैसा भी हो हमें सबसे पहले ये चेक करना है कि ये नंबर आपस में सेम है कि नहीं. नंबर ऑफ कॉलम ऑफ द फर्स्ट मैट्रिक्स शुड बी इक्वल टू नंबर ऑफ द सेकेंड मैट्रिक्स. नंबर ऑफ रोज ऑफ द सेकेंड मैट्रिक्स, आई एम रिपीटिंग रेगुलरली एंड रेगुलरली. इस बात को मैं इसलिए रिपीट कर रहा हूं कि अगर कोई और, अगर ये बीच का नंबर आपने नहीं देखा तो मल्टीप्लाई पॉसिबल ही नहीं. क्लियर चिल्ड्रन? सो दिस इज द ऑर्डर, दिस मैट्रिक्स इज द ऑर्डर ऑफ 3 by 3, दिस मैट्रिक्स इज ऑल्सो द ऑर्डर ऑफ 3 by 3. नाउ आई हैव टू मल्टीप्लाई ए इंटू बी. सो फर्स्ट प्रोसीजर, फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे. तो 2 into 1 plus 3 into 0 plus 4 into 3, दिस इज फर्स्ट एलिमेंट ऑनली. अब फर्स्ट रो का सेकेंड कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे. 2 into -3, 3 into 2, 4 into 0. अब फर्स्ट रो का थर्ड कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे. 2 into 5, 3 into 4, 4 into 5. तीनों एलिमेंट हो गए, पहली रो यहीं फिनिश हो जाएगी. फर्स्ट रो का फर्स्ट कॉलम के साथ, फर्स्ट रो का सेकंड कॉलम के साथ, फर्स्ट रो का थर्ड कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करने के बाद फर्स्ट रो कंप्लीट है. तो वर्क ऑफ फर्स्ट रो इज कंप्लीट. नाउ सेकंड, स्टार्ट सेकंड रो, 3 into second row with first column, 3 into 1, 4 into 0 plus 5 into 3.
नाउ सेकंड रो सेकंड कॉलम 3 × -3 प्लस 4 × 2 5 × 0. अब नाउ सेकंड रो विथ थर्ड कॉलम 3 × 5 प्लस 4 × 4 5 × 5. This was second row completed. Now start third row. 4 × 1, 5 × 0, plus 6 × 3, 4 × -3, 5 × 2, 6 × 0. 4 × 5, 5 × 4, plus 6 × 5. This was the multiplication. ये मल्टीप्लीकेशन देखने में जितना आसान लग रहा है इतना आसान ये नहीं है. इसको आप ध्यान से देखें फिर से. फर्स्ट रो विद फर्स्ट कॉलम, फर्स्ट रो विद सेकंड कॉलम, फर्स्ट रो विद थर्ड कॉलम, सेकंड रो विद फर्स्ट कॉलम, सेकंड रो विद सेकंड कॉलम एंड सेकंड रो विद थर्ड कॉलम. सिमिलरली थर्ड रो विद फर्स्ट कॉलम, थर्ड रो विद सेकंड कॉलम, थर्ड रो विद थर्ड कॉलम. अपन इसको क्रॉस चेक कैसे करना साइड बाय साइड ये भी आप देख लें. यहां देखें आप 1 1 1 0 0 0, ये नंबर आपको सेम मिलेंगे. ये सेकंड वाली मैट्रिक्स के नंबर 1 1 1 0 0 0 3 3 3. तो क्रॉस मल्टीप्लाई करते टाइम आप इस चीज का भी ध्यान रखेंगे. सिमिलरली -3 -3 -3, अगर कहीं भी गड़बड़ हो गई हो तो उसे आप ठीक कर लें. 2 2 2 0 0 0 5 5 5 4 4 4 5 5 5. अगर ये नंबर क्रॉस चेक हो जाते हैं तो इसका मतलब है कि हमने मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई ठीक से किया है. सो एड देम 2 + 0 + 12 3 + 0 + 15 4 + 0 + 18 2 × -3 - 6 प्लस 6 एंड 0 -9 प्लस 6 प्लस 8 एंड 0 -12 प्लस 10 एंड प्लस 0. क्लियर. 2 5 10 3 4 12 एंड 4 5 20 3 5 15 4 4 16 एंड 5 5 25 4 5 20 प्लस 5 4 20 एंड 6 5 30. सॉल्व करेंगे अभी ने 12 + 2 = 14 0 12 + 10 22 + 20 42 3 + 15 18 -1 15 + 16 31 31 + 20 51 52 4 + 18 22 -2 20 + 20 40 + 30 70. इसको करते टाइम बेटा नेचुरली चिल्ड्रन नेचुरली ये पॉसिबल है कि इसमें कोई छोटी मोटी मिस्टेक जनरली हो जाती है. तो इस क्वेश्चन को आप क्रॉस चेक जरूर करें. मैं जो मल्टीप्लाई कर रहा हूँ ये नंबर एग्जैक्टली उतने ही आ रहे हैं, इसमें एक आध नंबर छोटा मोटा कुछ मिस्टेक हो सकती है. सो यू विल चेक योर सेल्फ केयरफुली 2 times. क्लियर चिल्ड्रन. सो अकॉर्डिंग टू माई व्यूज आंसर इज AB is equal to 14, 0, 42, 18, -1, 52, 22, -2 and 70.
So this is the multiplication of A and B. Clear, Susan? So what is the procedure of multiplication? Now what is the order of the answer matrix? AB matrix. What is the order of the answer matrix? So I have told you already. So these two numbers will be the order of the answer matrix. So 3 by 3. This is the order of the answer matrix. Clear, children? Now do one question more. I think you are understanding. So do one question more. देखने में ये बहुत इजी सा लग रहा है, लेकिन जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो इसमें छोटा मोटा मिस्टेक हो जाता है हल्का फुल्का. सो इसको आप कई बार मल्टीप्लाई आप करें. क्लियर चिल्ड्रन? सो डू द प्रैक्टिसेस मेनी टाइम. क्वेश्चन नंबर 6. Question number 6. Cos theta sine theta minus sine theta cos theta. Plus sine theta. Sine theta minus cos theta. Cos theta sin theta. ये नंबर बाहर है, इसका अंदर चारों से मल्टीप्लाई होगा. ये नंबर बाहर है, इसका भी अंदर चारों से मल्टीप्लाई होगा. तो ये क्वांटिटी है, इस क्वांटिटी का मल्टीप्लाई अंदर चारों से होगा. cos स्क्वायर थीटा, cos थीटा sin थीटा, cos theta minus sin theta, cos square theta plus sin square theta minus sin theta cos theta, sin theta cos theta साइन स्क्वायर थीटा. अब समेशन ऑफ द टू मैट्रिक्स, सम ऑफ द टू मैट्रिक्स, कोस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा. कोस थीटा साइन थीटा माइनस साइन थीटा कोस थीटा. माइनस कॉस थीटा साइन थीटा प्लस साइन थीटा कॉस थीटा. कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा. सो दीज टू टर्म्स आर कैंसिल, दीज टू टर्म्स आर कैंसिल. कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा इज वन. कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा इज वन. So 1, 0, 0 and 1. So this is the solution of these two matrices. पहले इस cos theta का अंदर चारों से multiply किया, फिर इस sin theta का अंदर चारों से multiply किया, तो दो separate simple matrices बन गई. फिर corresponding element के साथ plus किया. cos square theta plus sin square theta and sin. उसके बाद cos square theta sin square theta की value 1 होती है, यहाँ भी ये value 1 होती है, ये दोनों answer cancel हो जाते हैं. तो remaining answer क्या बचा है? इसके बाद remaining answer बचता है आपका 1 0 0 1. This is also called identity matrix. जिस matrix के diagonal element 1 1 होते हैं और बाकी सारे element 0 0 होते हैं, उस matrix को identity matrix बोलते हैं. Clear, children? Okay.
Now question number 7 children. 2x plus 3y is equal to 2 capital X plus 3y is equal to 2, 3, 4, 0. 2, 3, 4 and 0. 3x plus 2y. 3x plus 2y is equal to 2 minus 2 and minus 1 plus 5. These are two situations. So first of all, like this, write like this, 2x plus 3y is equal to 2, 3, 4, 0. Second, 3x plus 2y is equal to 2 minus 2 and 1 minus 1 and plus 5. So children, जैसा हम 10th class में किया करते थे, elimination method. Find the value of capital X and capital Y by elimination method, where capital X and capital Y are the two different matrices. तो सबसे पहले हमें इनमें से किसी एक को eliminate करना है, और elimination के लिए क्या जरूरी है, कोई सा एक element equal होना चाहिए, यहाँ भी 6x होना चाहिए, यहाँ भी 6x होना चाहिए. तो जैसा हम 10th class में करते थे, इस ऊपर वाले matrix में मैं 3 का multiply कर देता हूँ, और नीचे वाले matrix में मैं 2 का multiply कर देता हूँ. Clear? So, ये बन गया 6x plus 9y is equal to, यहां सारे एलिमेंट 3 से मल्टीप्लाई हो जाएंगे, 3 2 जा 6, 3 3 जा 9, 3 4 जा 12 and 3 0 0. Once again, I am writing fast. इसको 2 से मल्टीप्लाई करना है, तो 3 2 जा 6x plus 4y is equal to 2 2 जा 4 minus 4 and minus 2 and plus 10. That is equation number 2. So changing the sign, I am subtracting here also. So these two terms are cancelled. So 9y minus 4y, that will become 5y is equal to. Ab corresponding element 6 mein se 4 minus karna, lekin ab ye minus ka 4, ye minus kaam aayega. 6 minus 4 ye ban gaya 2. 9 माइनस 4 ये प्लस 4 हो जाएगा, क्योंकि यहां माइनस साइन है, तो ये प्लस 4 हो जाएगा. 9 प्लस 4 13, 12 माइनस प्लस 2 14, 0 माइनस 10 माइनस 10. क्लियर चिल्ड्रन, लिसन वंस अगेन. 6 माइनस 4 2, 9 प्लस 4 क्योंकि यहां माइनस है और ये भी माइनस का है, तो 9 प्लस 4 विल बिकम 13, 4 of 12 minus 12 plus 2 it will become 14 and 0 minus 10 it will become minus 10, that will become plus 5y. This is the value of 5y. 5y is equal to this. Clear children? So y ki value kya ho jayegi? 1 by 5 2 13 14 and minus 10. आप इसको ऐसे लिख सकते हैं, दिस इज द वैल्यू ऑफ y. अब मैं y की वैल्यू पहले यहां पुट करूंगा, फिर 5 से डिवाइड करूंगा, तो वो थोड़ा लंबा काम है. तो हम क्या काम करेंगे, जो प्रोसीजर हमने यहां यूज किया है, इस बार हमने x को एलिमिनेट किया, इस बार हम y को एलिमिनेट कर लेते हैं. तो y को एलिमिनेट करने के लिए मुझे इसको 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसको 3 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा. तो सेम थिंग वी हैव टू डू वंस अगेन, इस बार y को एलिमिनेट कर लेते हैं. अदरवाइज दूसरा मेथड क्या है कि वाई की वैल्यू हम यहां पुट कर लें और एक्स की वैल्यू हम फाइंड कर लें, सब्स्टिट्यूशन मेथड. लेकिन मैं दोबारा से एलिमिनेशन मेथड लगाना चाह रहा हूं. सो राइट दीज टू थिंग्स वंस अगेन. तो 2x प्लस 3y इज इक्वल टू 2, 3, 4 एंड 0. सिमिलरली 3x प्लस 2y इज इक्वल टू 2 माइनस 2 एंड माइनस 1 प्लस 5. This was first and this was second. इस बार मैं y को equal करना चाह रहा हूं, तो मैं इसको 2 से multiply कर दे रहा हूं और इसको 3 से. तो करो जरा इसको, तो ये बन गया 4x plus 6y is equal to 2 2 जा 4, 2 3 जा 6, 2 4 जा 8 and 2 0 0. तो first equation, अब इसको 3 से multiply किया, 9x plus 6y is equal to 3 2 जा 6, 3 2 जा minus 6, 3 minus 1, 3 minus 1 into 3, 3 and 3, 5 is 15.
this will become second equation. This time changing sign once again here. So 9y is cancelled by 9y this time. So we are getting the value of x. So not small x. So write capital X and capital Y. So 4x minus 9x minus 5x. Clear children? So 4 minus 6 minus 2. 6 plus 6 plus 12. 8 plus 3, 11. And 0 minus 15 minus 15. Clear? So x will become equal to minus 1 upon 5 minus 2 plus 12 plus 11 minus 15. इस माइनस को भी यहां ले जाना है. इस माइनस को आप अंदर मल्टीप्लाई कर सकते हैं. तो x कैन बिकम इक्वल टू 1 बाई 5 प्लस 2 माइनस 12 माइनस 11 एंड प्लस 15. जब ये माइनस अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो जो टर्म माइनस किया वो प्लस हो जाएंगे और जो टर्म प्लस किया वो माइनस हो जाएंगे. सो दिस इज द वैल्यू ऑफ y, दिस वाज द वैल्यू ऑफ y एंड दिस इज द वैल्यू ऑफ x. So these are the two separate matrices. So combined equations was given of the two matrices. So we have to separate two matrices, capital X and capital Y. तो पहले हमने x को eliminate किया, y की value आ गई, फिर हमने y को eliminate किया, x की value आ गई. So these were the two values of x and y. Clear children? I think you are understanding. Thank you very much. Tomorrow I will be starting rest of the question of exercise 3.2. That is very big exercise. Have a nice day, children.